राधे राधे, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के 8:30 हो रहे हैं और मैंने सब्जी बना दी है, आटा लगा दिया है। अभी थोड़ी देर में मैं रोटी बनाऊंगी। तो मैंने सोचा चलो पहले व्लॉग स्टार्ट कर लिया जाए। और आज का मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है, धूप खिलने लग गई है। कल तो बहुत कड़क वाली धूप थी। तो आप सब बताना कि आपके वहाँ पे कैसा मौसम हो रहा है, सर्दी शुरू हो गई है या नहीं। क्योंकि यहाँ पे अभी उतनी सर्दी नहीं हुई है जैसे पहले होता था कि नवंबर में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लग जाती थी, पर अभी उतनी ठंड नहीं है। तो आज का डे स्टार्ट करते हैं। तो आज का डे होने वाला है बड़ा ही सिंपल सा। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ काढ़ा की रेसिपी। जिस काढ़ा की मैं हमेशा बात करती हूँ अपनी वीडियोस में, आज मैं फाइनली उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। तो बने रहिएगा मेरी वीडियो के साथ। मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी ही देर में। चलो जी, सारा काम करने के बाद मैं बेडशीट अच्छे से क्लीन कर दूंगी, सेट कर दूंगी और अब मैं जाऊंगी नहाने के लिए। आज ऐसे थोड़ा सा लेट हो गई मैं, क्योंकि मैं काम करने लग गई थी कोई। और पहले चलती हूँ छत पे, वहाँ पे मेरे को रजाई डाल के आनी। अभी नहा के आई हूँ मैं और अभी बॉडी लोशन लगा रही हूँ, क्योंकि आजकल तो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। स्पेशली मेरे हाथ, जितनी बार भी बॉडी लोशन लगाऊँ उतना ही कम है। मतलब बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है स्किन आजकल। तो चलो फिर करते हैं पाठ पूजा। तो अभी मैंने जोत जलाई है और यहाँ पे हैं दर्शन हमारे प्यारे लाल जू के और हमारी किशोरी जू के। बहुत ही सुंदर दर्शन है, आप देखिए। और यहाँ पे माता रानी के दर्शन। और ये वाली पोशाक मम्मा ने बनाई है ठाकुर जी के लिए और श्री जी के लिए। बहुत सुंदर पोशाक है, बड़े प्रेम से बनाई है मम्मा ने। राधे राधे। चलो जी, अभी ठाकुर जी के लिए भोग की तैयारी करती हूँ। इतने सुंदर दर्शन है ना, बस मन करता है निहारती ही रहूं। जय जय श्री राधे। चलो अभी भोग की तैयारी करती हूँ। और मैंने यहाँ पे बनाई है नमक अजवाइन वाली गर्मा गर्म परौंठी ठाकुर जी के लिए और श्री जी के लिए। बस अभी भोग लगा दिया मैंने और नीचे आई हूँ मैं पार्सल लेने। मुझे मन्नू का फ़ोन आया है कि एक पार्सल आया है। अभी नीचे पार्सल पकड़ती हूँ और चलती हूँ रूम में, आपको दिखाती हूँ कि पार्सल में क्या आया है। कुछ बॉक्स है, वैसे मुझे पता नहीं है क्या है इसमें। चलो करते हैं ओपन। अच्छा जी, इसमें आई है घड़ी। मन्नू ने घड़ी ऑर्डर की थी अमेज़ॉन से, तो वो पार्सल आया है आज। इसका वो बहुत दिन से वेट कर रहे थे। ये वाली जो घड़ी है ना, वो मेरे हस्बैंड की फेवरेट घड़ी है। मतलब बहुत सारी ऐसी घड़ियाँ वो खो भी चुके हैं, या फिर किसी के घर जाते हैं, वहाँ गलती से भूल जाते हैं, छोड़ आते हैं, फिर नई घड़ी खरीद लेते हैं। मतलब मैंने ही जब से हमारी मैरिज हुई है, तो मैंने ही उनको 4-5 घड़ियाँ चेंज करते देख लिया है। तो अभी उनकी हम लोग मासी के घर गए थे, वहाँ पे रह गई थी, तो फिर उन्होंने एक और ऑर्डर कर दी। अभी वो घड़ी आई है। आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसे क्यों बैठी हूँ। मैं ना बाहर धूप में बैठी हुई हूँ और सीधी धूप मेरे फेस पे आ रही थी, तो मैंने ऐसे शॉल ओढ़ ली और अंदर मुँह करके ऐसे फ़ोन चलाने का बड़ा मज़ा आता है। सुबह खाना पीना खा के फिर मैं थोड़ी देर धूप में बैठ गई थी और धूप बहुत ज़्यादा कड़क थी, तो फिर मैं अंदर आ गई और मैंने कंबल लिया, मैं थोड़ी देर लेट गई। अभी मैंने शॉल भी ले रखी है, बड़ी गर्माहट सी है। बिल्कुल मन नहीं हो रहा कि मैं उठ के कुछ काम करूं, बट मैं ना दोपहर को सोती नहीं हूँ और मुझे ये आदत डालनी भी नहीं है, वरना फिर ना सुस्ती आने लग जाती है। और आज मेरी ऑफिस की भी छुट्टी है। मेरे को मंथ में 2 पेड लीव होती है। मतलब सैटरडे संडे तो मेरा फिक्स ऑफ रहता है, बाकी 2 पेड लीव होती है। तो वो मैंने ली थी आज, क्योंकि आज हमें पीजीआई जाना था, बट आज डॉक्टर अवेलेबल नहीं थे। तो फिर अब शायद हम कल जाएं या परसों जाएं, पर आज की फिर ऑफ था मेरा। अभी मैं उठूंगी, काढ़ा बनाऊंगी, आपको मैं उस काढ़े की कंप्लीट रेसिपी दिखाऊंगी और बताऊंगी कि इसमें मेन जो इंग्रेडिएंट होता है वो क्या होता है। तो चलो फिर अभी मैं बाहर चलती हूँ। और ठाकुर जी के वस्त्र मैंने सुबह धोए थे, तो वो भी सूख गए हैं। अब इनको उठाती हूँ। और मैंने ना अपनी स्वेटर सुबह धूप में डाल दी थी, जैसे कि शाम को थोड़ा सा ठंडा मौसम हो जाता है, तो उस टाइम पे फिर गरम गरम स्वेटर पहनने में बड़ा मज़ा आता है। मतलब अच्छे से गर्म हो जाती है कड़क धूप में। तो अभी ठाकुर जी के वस्त्र उठाती हूँ, सूख गए होंगे ये। तो
फाइनली मैं काढ़ा की रेसिपी लेके आ गई हूँ। और काढ़ा की रेसिपी जानने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये काढ़ा का मेन इंग्रेडिएंट क्या है और ये काढ़ा किस किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है और किस किस टाइम पे हम इसको ले सकते हैं और कौन कौन एज ग्रुप के लोग इसको ले सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि किस किस एज ग्रुप के लोग इसको ले सकते हैं। तो ये वाला जो काढ़ा है इसमें सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स हैं और इस काढ़ा को किसी भी एज ग्रुप के लोग ले सकते हैं। बच्चे भी इवन इसको ले सकते हैं, पर ऐसा होता है ना कई बार बच्चों को अच्छा नहीं लगता, तो हम हल्की सी शुगर ऐड करके बच्चों को भी दे सकते हैं। सेकेंडली इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं। तो सबसे पहला और मेन इंग्रेडिएंट है फेनल सीड यानी कि सौंफ। सौंफ तो आप सबने सुना ही होगा और हमारी सबकी इंडियंस की किचन में सौंफ तो मिल ही जाती है बहुत इजीली। तो ऐसा भी कुछ नहीं है कि बहुत महंगी चीज़ें हैं, बड़ी सिंपल सी और बड़ी नॉर्मल सी चीज़ें हैं जो कि हमारी किचन में हर समय अवेलेबल होती हैं। तो सौंफ की बात करते हैं। सबसे पहली बात है कि सौंफ में एक कूलिंग प्रॉपर्टी होती है। अब जब काढ़ा की बात आती है ना, तो कुछ लोगों के दिमाग में चलता है कि काढ़ा, ओहो काढ़ा तो गर्मी करता है, पर नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। काढ़ा गर्मी नहीं करता। डिपेंड करता है कि आप काढ़ा में कौन कौन सी चीज़ें ऐड कर रहे हो और उन चीज़ों की प्रॉपर्टी क्या है, उस वजह से वो गर्मी या ठंड की तरह रिएक्ट करता है। और अब यहाँ पे बात करते हैं कि इस काढ़ा में सबसे पहले डलेगी सौंफ। सेकेंडली सौंफ हमारी बहुत तरीके से हेल्प करती है। सबसे अच्छी चीज़ है सौंफ की कि वो हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा रखती है। तभी कहा जाता है कि खाने के बाद थोड़ी सी सौंफ हमें ज़रूर चबानी चाहिए। आपने बहुत सुना होगा कि सुबह खाली पेट सौंफ का पानी पियो, रात को सोते समय सौंफ का पानी पियो, खाने के बाद सौंफ चबाओ। तो वो इसीलिए कहा जाता है कि सौंफ डाइजेस्टिव सिस्टम को, मतलब हमारी पाचन शक्ति को बहुत अच्छा रखती है। और दूसरा, जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कुछ लोगों को अस्थमा की या फिर कुछ लोगों को चेस्ट में थोड़ा सा भारीपन लगता है, कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, सौंफ उन चीज़ों के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। और दूसरा इंग्रेडिएंट है इलायची यानी कि कार्डेमम। तो इलायची भी हम सबके घर में मिल ही जाती है। हम सबको चाय बहुत पसंद होती है और कुछ लोगों को तो इलायची वाली चाय बहुत पसंद होती है, जैसे कि मुझे। तो इलायची हमें वो चाहिए जिसमें थोड़े अच्छे बीज हो। कुछ इलायची होती है बिल्कुल छोटी सी, वो नहीं, नॉर्मल इलायची जो ग्रीन इलायची होती है वो चाहिए हमें। अब इलायची में भी कूलिंग प्रॉपर्टी होती है और इलायची स्पेशली काम करती है बैड ब्रेथ के लिए। कुछ लोगों को मुंह में से स्मेल आने की प्रॉब्लम होती है, जैसे वो कुछ खाते हैं या कुछ भी है तो उनके मुंह में से एक बैड ब्रेथ आती है। तो कहते हैं ना कि इलायची चबानी चाहिए, तो इलायची उस चीज़ के लिए बहुत अच्छी है। रिच सोर्स ऑफ आयरन है, कूलिंग प्रॉपर्टी है। तो इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिससे कि ये काढ़ा गर्मी करे या गर्म लगे। और तीसरा इसका इंग्रेडिएंट है ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च। तो मेरे पास जो यहाँ पे काली मिर्च है वो मैंने ऑलरेडी बाजार से एक पाउडर फॉर्म में खरीदी थी। आप चाहें तो आप साबुत काली मिर्ची को कूट के भी डाल सकते हैं या तो फिर काली मिर्ची को पीस के उसका पाउडर बना के भी रख सकते हैं। तो तीनों चीज़ें बहुत ही इजीली हमारी किचन में मिल जाती हैं। और मैं आप सबको बता दूं कि ये जो काढ़ा है ट्रायल एंड टेस्टेड है, ऐसा नहीं है कि मैं आपको ऐसे ही बता रही हूँ। और ये काढ़ा हमारे घर में रेगुलर बेस पे यूज़ होता है। सर्दियों में, गर्मियों में, हर रोज़ या हर दूसरे दिन हम ये काढ़ा का यूज़ करते ही करते हैं। तो जैसे अभी सर्दी का मौसम है, थोड़ा सा हमें क्या होता है कि हम पराठे खा लेते हैं, घी वाली चीज़ खा लेते हैं, उस पर पानी पी लेते हैं, तो हमारी ना थोड़ी सी, हमें ऐसे लगता है कि हमारी जो चेस्ट है वो थोड़ी सी हैवी हो गई है और डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा ख़राब हो जाता है पराठे शराठे खाने से। तो जो सौंफ है वो बहुत अच्छे से काम करती है डाइजेस्टिव सिस्टम पे। दूसरा, अगर आपको लगे कि आपका गला खराब है, आपको हल्का हल्का फीवर है या फिर आपको डिजीनेस है, तो ये काढ़ा उस चीज़ के लिए भी बहुत अच्छा है। स्पेशली ये काढ़ा काम करता है जो हमारा गला खराब होता है, हल्की फुल्की हमें खांसी होती है, फीवर होता है, उसके लिए ये काढ़ा रामबाण का काम करता है। और मैं भी बनाऊंगी, पीऊंगी। मैं वैसे डेली बेसिस पे इसको यूज़ करती हूँ। मोस्टली मैं इसको लेती हूँ रात के टाइम पे। आप इसको कभी भी ले सकते हैं, किसी भी टाइम पे ले सकते हैं, पर सबसे बेस्ट टाइम है इसको कंज्यूम करने का
रात का टाइम या शाम का टाइम। जिस टाइम पे हम इवनिंग टी लेते हैं हम इस काढ़ा को ले सकते हैं। अगर उस टाइम आप नहीं लेना चाहते तो आप रात के टाइम सोने से पहले इसको ले सकते हैं। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। बाकी अगर आप लोगों को किसी भी टाइप का कोई भी डाउट है या कोई भी क्वेश्चंस हैं, आप या तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मैं इंस्टा आईडी यहाँ पे मेंशन कर दूंगी। आप इंस्टा आईडी पे मुझे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं विदाउट एनी हेजिटेशन। तो चलो अभी काढ़ा बनाते हैं बढ़िया सा। मैं वैसे बिना चीनी के लेती हूँ, बट मेरे हस्बैंड, मेरा भाई सम टाइम वो ऐसे नहीं पीते हैं, तो उनको थोड़ी सी शुगर ऐड करके देना पड़ता है ताकि उसका टेस्ट मीठा हो जाए। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं 1.5 ग्लास पानी। मैंने ये वाला ग्लास लिया है, आप भी मीडियम ग्लास ले सकते हैं। एक पैन में मैंने 1.5 ग्लास पानी ले लिया है। अब इसमें ऐड करते हैं 1 टीस्पून सौंफ यानी कि फेनल सीड। आप चाहें तो थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, मैंने थोड़ा सा और ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी 2 इलायची अच्छे से कूट के या फिर ऐसे बीज निकाल के। फिर हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्ची। मैंने इतना सा लिया है, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, बट डिपेंड करता है कि आप काली मिर्ची का जो तीखापन है उसको टॉलरेट कर सकते हैं या नहीं। अब इसमें एक अच्छा सा बॉईल आने देते हैं। अब हम इस काढ़े को तब तक बॉईल करेंगे जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए। तो इसको अच्छे से बॉईल होने देते हैं। बस अब इस काढ़े को अच्छे से बॉईल होने देते हैं जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए। फिर उसके बाद हमारे पास तैयार हो जाएगा बढ़िया सा काढ़ा। तो आप लोग भी इस काढ़े को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको खांसी, जुकाम, गला खराब या हल्का फुल्का फीवर है तो आप इस काढ़े को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप ट्राई करें तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। मैं तो कंबल में बैठ के गर्मा गर्म काढ़ा पी रही हूँ। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना इस काढ़े को। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का ये ब्लॉग और ये सिंपल सा डे अच्छा लगा होगा। और इस टाइम मुझे हेडेक होने लग गई है, थोड़ा थोड़ा सा फीवर भी फील हो रहा है। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं और हम आपसे मिलते हैं एक नई ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। राधे राधे।